अच्छा ये बताओ कि दुनिया में ऐसा कौन सा टिपर था या फिर ऐसा कौन सा चैनल था जिसने आपको हफ्ता भर पहले ही बता दिया था कि एडिलेड स्ट्राइकर के खिलाफ अब मत जाना। जितना पैसा एडिलेड स्ट्राइकर ने शुरुआत के मैच में हरवाया है उतना ही वो अपने 3-4 मैच में कवर करवा देगी। बोला था एडिलेड स्ट्राइकर के खिलाफ मत जाना, और ये किसने बोला था? ये दोस्तों मैंने ही बोला था। तो इतनी तगड़ी प्रेडिक्शन किसने दी? मैंने दी। कल मैंने बोला था कि कॉकबेन ये बहुत टैलेंटेड बल्लेबाज है, ये स्कोर करेगा ही करेगा, 70 रन मारे। बोला था रेंसो 5th बॉलिंग ऑप्शन है, ये विकेट लेगा और रन भी मारेगा, मेरा कैप्टन था, उसने काम किया। बोला था फवाद अहमद ये हमेशा दोस्तों सिडनी सिक्सर्स के खिलाफ अच्छा करता है, विकेट लेता है, लिया विकेट। मतलब जितने प्रेडिक्शन लगभग मैंने कहा लगभग सब सही हो रहा है। फैंटेसी में पैसा कमा रहे हो, बैटिंग में भी पैसा कमा रहे हो, और क्या चाहिए। तभी मैं बोलता हूं कि मेरी एक एक बात, एक एक चीज ध्यान से सुना करो, क्योंकि देखो भाई ये जो मैं वीडियो बनाता हूं ये बहुत ज्यादा रिसर्च करने के बाद बहुत ज्यादा डेप्थ में समझाता हूं आप लोग को, सिर्फ आप लोग के लिए, कि आप लोग का प्रॉफिट बहुत हो। तभी मैं बोलता हूं कि यार वीडियो पूरी देखा करो, पूरी देखोगे आप ही का प्रॉफिट होगा यार। हर जानकारी देखो, सट्टेबाजी कर रहे हो तो पूरी प्रोफेशनल तरीके से करो। प्रोफेशनल का मतलब ये नहीं कि तुम लाखों में खेलो, करोड़ों में खेलो। प्रोफेशनल का मतलब ये है कि आपको पूरी जानकारी होनी चाहिए। अगर आप लोग 1 रुपया भी किसी टीम पे या फिर किसी प्लेयर के ऊपर इन्वेस्ट कर रहे हो तो आप लोग को पूरी जानकारी होनी चाहिए। ये बात दोस्तों जरूर याद रखना। हार जीत तो दोस्तों लगा करती है, पर ज्यादातर मैचेस में आप लोग अगर मेरे साथ रहोगे, मेरी वीडियो पूरी डेप्थ में समझोगे, तो ओवरऑल आप लोग प्रॉफिट ही में रहोगे। चाहे आप लोग फैंटेसी क्रिकेट खेलते हो या फिर आप लोग बैटिंग करते हो, जो भी करते हो ओवरऑल प्रॉफिट ही में रहोगे। इतना दोस्तों जरूर याद रखना। और कमेंट में भाई इतना बताना कि आपको क्या लगता है कौन सी टीम का पगला भाई लग रहा है। वैसे मैच किसका है? मैच दोस्तों हॉबर्ट हेरिकेन वर्सेस मेलबर्न रेनिगेड्स का। बहुत तगड़ी कुछ बातें बताने वाला हूं, तो वीडियो लीड लगाओ कान में और वीडियो पूरी देखो, ठीक है। तो कमेंट में अपनी टीम बताओ, जल्दी कमेंट करो, जल्दी जल्दी जल्दी। कैसे हो भाई लोग? उम्मीद है आप लोग तगड़े होंगे और आज की वीडियो प्रॉफिटेबल के साथ नॉलेजेबल तो होती है। तो भैया जिन्होंने मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है जल्दी से ज्वाइन कर लो। यहां पे मैं बताऊंगा कौन सी टीम जीतने वाली, कौन सी टीम दोस्तों हारने वाली है। सारी अपडेट मैं यहीं पे देता हूं। तो टॉस के बाद ये चैनल मेरा, सब लोग जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लो। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट बॉक्स में लिंक है। फेक चैनल से बच के रहना, इतना दोस्तों जरूर याद रखना, क्योंकि फेक चैनल वाले साले मेरे नाम पे पैसा लूटते हैं। मैं पैसा वैसा नहीं लेता हूं। पहले भी मैं ईमानदारी से काम करता था, अब भी मैं ईमानदारी से काम करता हूं और हमेशा करता रहूंगा। हार जीत अपनी जगह, ये बात दोस्तों जरूर याद रखना। तो दोस्तों ये बात करते हैं अगर हॉबर्ट हेरिकेन्स वर्सेस मेलबर्न रेनिगेड टीम की, तो उससे पहले एक बात बता दूं, स्क्रीन पे नेहा मैम का नंबर है, इनका टॉस, सेशन और मैच तीनों लाजवाब है। तो मेरे कहने से एक बार आप लोग विजिट कर सकते हो, तो जल्दी जाओ विजिट कराओ। तो दोस्तों ये मैच कहां होने वाला है? ये मैच दोस्तों होने वाला है डॉकलैंड के स्टेडियम में, मार्वल के डॉकलैंड स्टेडियम में मैच होने वाला है। और इस स्टेडियम की सबसे खास बात तो दोस्तों ये है कि यहां भैया बैटर को बहुत मजा आता है। मतलब अभी तक रिसेंट मैचेस देखे जाए ना तो हाई स्कोरिंग मैचेस होते हैं। अभी तक दोस्तों यहां पे टोटल नंबर ऑफ मैचेस 50 मैचेस खेले गए हैं और 50 मैच में से 24 मैच बैटिंग फर्स्ट जीती है और 26 मैच बैटिंग सेकंड जीतती है। तो मतलब चेस दोस्तों कर सकते हो इस पिच में। और इस पिच की सबसे खास बात दोस्तों ये लगती है कि यहां पे बारिश की कोई टेंशन ही नहीं। जैसे ही बारिश होगी ऊपर से ढक जाता है, कवर्ड हो जाता है, तो बारिश की कोई टेंशन नहीं। दुनिया का सबसे बेहतरीन स्टेडियम मुझे यही लगता है, ठीक दोस्तों। और यहाँ की लेग और ऑफ की बाउंड्री छोटी है, जाहिर सी बात है। ऑस्ट्रेलिया में यही होता है कि लेग और ऑफ की बाउंड्री छोटी होती है, स्टेट की बाउंड्री लोग लंबी कर देते हैं। तो स्टेट की बाउंड्री बहुत लंबी है। गेम प्लान यही होगा कि पटकी बॉलें ना फेंको, पटकी बॉलें फेंकोगे तो बैट्समैन स्टैंड में गेंद मारेंगे। लेंथ बॉल फेंको, आगे फेंको तो विकेट लेने की संभावना है, ठीक है। और यहां पे लास्ट अगर 10 मैचेस देखे जाएं तो लास्ट 10 मैच में से 7 मैच बैटिंग फर्स्ट वाली टीम जीती है। इतना दोस्तों जरूर याद रखना। और यहां पे अगर लास्ट 10 मैचेस देखे जाएं कि पेसर ने कितने विकेट लिए, तो पेसर ने दोस्तों लिए 87 विकेट। फर्स्ट इनिंग में दोस्तों विकेट गिरे 42, सेकंड इनिंग में विकेट गिरे 45। तो पेसर को दोस्तों इक्वल मदद मिलती है फर्स्ट इनिंग में और सेकंड इनिंग में, मतलब ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। पर स्पिनर का दोस्तों यहां पे फर्क पड़ता है। यहां स्पिनर फर्स्ट इनिंग में इतने विकेट नहीं ले पाता जितना सेकंड इनिंग में विकेट लेता है। मैं हमेशा यही बोलता हूं कि स्पिनर का रोल सेकंड इनिंग में ज्यादा होता है जब T20 मैचेस होते हैं। क्योंकि भाई सेकंड इनिंग में स्पिनर का रोल ज्यादा क्यों होता है? क्योंकि बैट्समैन मारने जाता है स्पिनर को, प्रेशर होता है रन का, तो वहां पे स्पिनर विकेट लेता है। इतना दोस्तों जरूर याद रखना। यहां पे दोस्तों 10 मैचेस खेले गए, स्पिनर ने 47 विकेट लिए हैं। फर्स्ट इनिंग में विकेट गए 23, सेकंड इनिंग में 24। इतना दोस्तों जरूर याद रखना, ठीक है। वही दोस्तों बात करते हैं अगर मेलबर्न रेनिगेड टीम की, तो भैया इनके बहुत खिलाड़ी चेंजेस हो चुके हैं। मेडिसन शायद ना खेले, रिचर्डसन शायद ना खेले, मतलब
उन्मुख चंद को दोस्तों मौका मिला है। उन्मुख चंद दोस्तों इस मैच में आप लोग को दिख सकते हैं, मतलब बहुत कुछ चेंजेस हुए हैं। तो आपको मैं बता दूं कि कौन कौन खिलाड़ी खेल सकते हैं। एरन फिंच, मार्स, उन्मुख चंद, हार्पर, सैमूर, सदरलैंड, कैमरन बॉयस, जहीर खान, प्रेस्टिवेज, लॉलॉर, जैक इवेंस, ये दोस्तों इनकी प्लेइंग 11 हो सकती है। और अगर कुछ एक दो चेंजेस हुए तो वो मैं अपने टेलीग्राम पे बता दूंगा। अभी फाइनल मुझे अपडेट नहीं मिला है, पर इतना कंफर्म है कि लगभग यही खेलेंगे, 90% दोस्तों यही चांसेस है। ठीक है, तो इनके मेन बॉलर कौन होंगे? जैक इवेंस, लॉलॉर और कैमरन बॉयस, जहीर खान और सदरलैंड दोस्तों प्रेस्टिवेज में से हाफ ओवर फेंक सकते हैं। इतना दोस्तों जरूर याद रखना। वहीं दोस्तों बात करते हैं अगर हॉबर्ट हेरिकेन्स टीम की, तो हॉबर्ट हेरिकेन्स में भैया जेवेल और मैकडरमट ये दो ओपनिंग करेंगे। नंबर 3 पे मैथ्यू वेड, नंबर 4 पे डार्सी सॉट, फिर टिम डेविड, फिर पीटर हैंड्सकॉम्ब, फिर थॉमसन, फिर भैया मिचेल ओवन, फिर थॉम रॉगर्स, फिर संदीप लमिशने और फिर रियली मेरेडिथ। ये दोस्तों इनकी प्लेइंग 11 होगी। इनमें मेन बॉलर मेरेडिथ, संदीप लमिशने, रॉगर्स और ओवन दोस्तों भी, ओवन मिचेल ओवन दोस्तों ये भी एक दो ओवर फेंकेंगे। उसके साथ डेविड भी फेंक सकते हैं, डार्सी सॉट भी दोस्तों ओवर फेंक सकते हैं, थॉमसन भी फेंक सकते हैं। तो इनके पास विकल्प बहुत सारे हैं कंपेयर टू मेलबर्न रेनिगेड्स से। मेलबर्न रेनिगेड्स की टीम ऑन द पेपर बहुत वीक लग रही है, इतना दोस्तों जरूर याद रखना। वहीं दोस्तों अगर बात करते हैं हेड टू हेड रिकॉर्ड, तो उससे पहले बता दूं कि अगर आप लोग को फैंटेसी में पैसा कमाना, जैसे मैं रोजाना फैंटेसी में पैसा कमा रहा हूं, ये वाला चैनल मेरा है, यहां पे फैंटेसी में मैं रोजाना पैसा कमा रहा हूं। फैंटेसी में पैसा लगाते हैं तो मेरा चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना, वहां पे आप लोग को हेल्प बहुत मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट बॉक्स में लिंक है, वहां से आप लोग जान सकते हो। बस फेक चैनल से बच के रहना, इतना दोस्तों जरूर याद रखना। ठीक है, तो वहीं दोस्तों बात करते हैं अगर दोनों टीमों का हेड टू हेड रिकॉर्ड, तो इन दोनों टीमों के बीच में 14 मैचेस हुए हैं और 14 मैच में से 7 मैच मेलबर्न रेनिगेड जीती और 7 मैच हॉबर्ट हेरिकेन जीती है। तो मतलब जब भी दोनों टीमों का बीच में मैच होते हैं तो रेट आने की संभावना ज्यादा होती है, आप लोग का प्रॉफिट हो सकता है। पर भाई ऑन द पेपर मेलबर्न रेनिगेड की टीम बहुत वीक लग रही। भाई 2-4 खिलाड़ी चले गए तो मतलब वीक बहुत लग रही है। हॉबर्ट हेरिकेन्स की टीम बहुत स्ट्रांग लग रही है, इनकी बैटिंग भी अच्छी है। हॉबर्ट हेरिकेन्स की बॉलिंग बहुत तगड़ी है, मतलब बहुत तगड़ी टीम है हॉबर्ट हेरिकेन्स की। अगर मेलबर्न रेनिगेड को अगर जीतना होगा तो मतलब कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करना होगा, या फिर मार्स को या फिर फिंच को, इन दोनों में से किसी एक को। बॉलिंग में कैमरन बॉयस या फिर जहीर खान, इनमें से और तो मुझे कुछ खास लग नहीं रहा मेलबर्न रेनिगेड्स की टीम में। अगर कुछ चेंजेस होंगे, अगर कुछ प्लेयर आए तो मैं अपने टेलीग्राम पे बताऊंगा। ठीक है, अभी जो मैं वीडियो बना रहा हूं तो मुझे ऐसे ही मतलब इन्फॉर्मेशन मिली है। ठीक, वहीं दोस्तों बात करते हैं क्या कि आप लोग नेहा मैम के पास गए हो कि नहीं गए हो? स्क्रीन पे नंबर है, एक बार मेरे कहने से एक बार जा सकते हो, इनका काम चेक कर लो आके, जा सकते हो, जल्दी चले जाओ। वहीं दोस्तों बात करते हैं जब ये दोनों टीमें आपस में लड़ती हैं तो कौन से ऐसे खिलाड़ी हैं जो ज्यादा अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं। ये बात जानना बहुत जरूरी है अगर फैंटेसी में आप लोग पैसा कमाना चाहते हो। ठीक है, तो बात करते हैं अगर रेनिगेड्स में, तो 3 खिलाड़ी हैं जो बहुत अच्छा करते हैं जब हॉबर्ट हेरिकेन्स के खिलाफ खेलते हैं। एक एरन फिंच, एक शॉन मार्स, एक लॉलॉर। कैमरन बॉय भी ठीक ठाक करते हैं, मतलब ये 3-4 खिलाड़ी हैं जो अच्छा करते हैं। भैया एरन फिंच ने 12 मैचेस खेले, 430 रन बनाए। मार्स ने 9 मैचेस खेले, 302 रन मारे। लॉलॉर ने 6 मैचेस खेले, 9 विकेट लिए। कैमरन बॉयज ने 5 मैचेस खेले, 6 विकेट लिए। तो मतलब इन लोग का रिकॉर्ड अच्छा है। सारे खिलाड़ियों के मैंने रिकॉर्ड बता दिए, मगर ये जो 4 खिलाड़ी हैं इनके रिकॉर्ड ठीक ठाक अच्छे रिकॉर्ड हैं, तो ये लोग अच्छा कर सकते हैं इस मैच में। वहीं दोस्तों बात करते हैं हॉबर्ट हेरिकेन्स की टीम की, तो हॉबर्ट हेरिकेन्स में भी 4-5 खिलाड़ी जो अच्छा इनका रिकॉर्ड है। एक दोस्तों मैकडरमट, जब इन्होंने पिछला मैच खेला था मेलबर्न रेनिगेड के खिलाफ तो 126 रन दोस्तों मारा था, 126 नहीं 127 रन दोस्तों मारा था। और भाई इन्होंने 9 मैचेस खेले हैं मेलबर्न रेनिगेड के खिलाफ और 543 रन, मतलब 543 रन बनाए हैं। डार्सी सॉट का रिकॉर्ड बहुत बढ़िया है। उसके बाद थॉमस रॉगर्स, संदीप लमिशने और मेरेडिथ, ये 5 लोग जो मैंने नाम लिए, ये 5 का रिकॉर्ड बहुत उम्दा है जब ये मेलबर्न रेनिगेड के खिलाफ खेलते हैं। सारे खिलाड़ी को रिकॉर्ड बता दिए। अगर मैं सबके नाम लूंगा तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेना, फैंटेसी टीम में मदद मिल जाएगी बनाने में, और ये भी पता चल जाएगा कौन सी टीम जीतने वाली, कौन सी टीम हारने वाली। इससे आप लोग की भी माइंड तेज होगा, शार्प होगा। ये जो मैं बता रहा हूँ ये चीजें नोट करते रहा करो भाई। ठीक है, वहीं दोस्तों अब बात करते हैं मुझे क्या लगता है कौन सी टीम जीतने वाली, कौन से प्लेयर अच्छा करने वाले, कौन से प्लेयर नहीं अच्छा करने वाले। XYZ प्रेडिक्शन यार कि मेरी प्रेडिक्शन क्या है। पहली प्रेडिक्शन दोस्तों मेरी ये है, मैकडरमट ये मस्ट पिक है, ये अच्छा करेंगे चाहे फर्स्ट इनिंग हो चाहे सेकंड इनिंग हो, क्योंकि भाई मेलबर्न रेनिगेड के पास मुझे कुछ अच्छे बॉलर लग नहीं रहे। डार्सी सॉट दूसरी प्रेडिक्शन ये है कि ये भी अच्छा करने वाले हैं, ये भी आप लोग को पॉइंट देंगे, आप लोग को पैसा देंगे। डार्सी सॉट ये दूसरी प्रेडिक्शन है। तीसरी प्रेडिक्शन मार्स, शॉन मार्स दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है। ये भैया फर्स्ट इनिंग या सेकंड इनिंग में ये भाई उमदा खिलाड़ी है, तो इसको भाई बिल्कुल भी मत छोड़ना। उसके बाद दोस्तों संदीप लमिशने तब अच्छा कर सकते हैं जब इनकी टीम सेकंड बॉलिंग कर रही हो, या फिर कैमरन बॉयस, इन दोनों में से कोई एक। मगर संदीप लमिशने के ऊपर मुझे ज्यादा भरोसा है कि अच्छा करेंगे। उसके बाद दोस्तों रॉगर्स,
ये इंपॉर्टेंट है भाई। पिछले मैच में जब सिडनी थंडर के खिलाफ खेला था तो बहुत पेला गया था, इसने विकेट नहीं पाए थे, पर इस ग्राउंड पर मुझे लगता है कि इस मैच में ये अच्छा करने वाला है, ठीक है। और मेरी टीम दोस्तों मुझे लगता है हॉबर्ट हरिकेन जीत लेगी, क्योंकि पगला बहुत भारी है भाई। अगर कुछ चेंजेस होंगे तो मैं अपने टेलीग्राम पे कर ही दूंगा। तो दोनों के दोनों चैनल आप लोग को ज्वाइन करना है, पैसा कमाना है। तो देखो हार जीत ये नहीं कि मैं सारे मैचेस आप लोग को पैसा जितवा सकता हूं, ऐसा नहीं। कुछ मैचेस में आप लोग हारोगे भी, पर हारोगे तभी तो जीतने का मतलब जानोगे। इतना दोस्तों जरूर याद रखना। तो अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को एक लाइक मार देना, चैनल पर नया हो तो चैनल सब्सक्राइब मार दो, बेल आइकन को जरूर दबा दो, क्योंकि आने वाली सारी वीडियो को मिलती रहेगी, उसका प्रॉफिट आप बढ़ाते रहोगे यार। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक वॉट एवर यू वांट टू डू मैन, बट डोंट ट्रबल योर पेरेंट। दोस्तों ये बात हमेशा याद रखना। धन्यवाद।